यह किसान हर दिन एक मुर्गी मारता है। मुर्गी डर डर के जीती थी। हर मुर्गी जानता था कि मेरा भी दिन आएगा। एक दिन एक मुर्गी अंडा देती है, फिर उसमें से एक चूजा निकलता है। किसान हर रोज आकर मुर्गियों को देख लेता था। रात के अंधेरे में मुर्गा अपने चूजे को जंगल में छोड़कर आती है। चूजा चलता हुआ सुबह एक कबूतर के पास पहुंच जाता है और कबूतर चूजा को घोंसले में रखती है। मुर्गी अपने बच्चों को याद करके रो रही है। लाइक और सब्सक्राइब किसी ने नहीं किया।